मसाला अच्छे से मिलाओ इसको। हल्का पानी नहीं डालो। नहीं हो सकता। मसाला लगा है ना, हल्का पानी डाल दो। हल्का पानी डालो तब अच्छा भूजा फ्राई होगा। ठीक है। हाँ अब ठीक है। टमाटर भी डाल दो। हाँ ये पेस्ट कब डालेगी? थोड़ा सा मसाला भूज के ना तब अदरक लहसुन की पेस्ट। अदरक लहसुन की पेस्ट अच्छे से मिला दो इसको।